Hello everyone. Today in this video, we are going to discuss Sarbanes-Oxley Act. I am Madhu Verma and welcome you all at my YouTube channel, Learning Academy of Commerce, where learning and education is imparted in an easy way. If you're new to my channel, please subscribe it and press the bell icon for the new video updates. So let's begin with the reports of corporate governance. The different committees and the recommendations on corporate governance in international context. In the earlier videos, we have discussed the Cadbury Committee Report, Greenberry Committee Report, and Hempel Committee Report on Corporate Governance. So if you are new to the channel and you have not seen the earlier videos on corporate governance, I will provide the link in the description box. You can watch these videos by clicking on that link. In this video, we will discuss Sarbanes-Oxley Act. So let's begin with it. Firstly, we will understand the background and need of Sarbanes-Oxley Act. The Sarbanes-Oxley Act of 2002 is a United States federal law which was enacted on July 30, 2002. Sarbanes-Oxley Act 2002 एक United States federal law है जो कि United States में enact किया गया और यह act enact किया गया July 30, 2002 को. It is also known as Public Company Accounting Reform and Investor Protection Act in the Senate and Corporate and Auditing Accountability and Responsibility Act in the House. Sarbanes-Oxley Act को Public Company Accounting Reform and Investor Protection Act भी कहा जाता है सीनेट में and in the House it is called Corporate and Auditing Accounting and Responsibility Act. In the short form it is also called Sarbanes-Oxley Act. Or Sarbox or SOX. So this act is also called Sarbox or SOX in the short form. And it is named after sponsors US Senator Paul Sarbanes and US Representative Michael G. Oxley. Sarbanes-Oxley Act ka name is kin sponsors ke name ke dwara rakha gaya? Is एक्ट को स्पॉन्सर किया गया था यूएस सीनेटर पॉल सार्बेन्स के द्वारा लाइक यू कैन सी इन दिस पिक्चर एंड यूएस रिप्रेजेंटेटिव माइकल जी ऑक्सले के द्वारा और इन्हीं के नेम से ही इस एक्ट का नेम सार्बेन्स-ऑक्सले एक्ट पड़ा. द बिल वॉज इनएक्टेड एज अ रिएक्शन टू सेवरल मेजर कॉर्पोरेट एंड अकाउंटिंग स्कैंडल्स लाइक एनरॉन, टाइको इंटरनेशनल, एडेल्फिया, पेरिग्रीन सिस्टम्स एंड वर्ल्डकॉम. These scandals, which cost investors billions of dollars when the share prices of affected companies collapsed, shook public confidence in the nation's securities market. Sarbanes-Oxley Act को क्यों enact किया गया? यह act enact किया गया because बहुत सारे major corporate और accounting scandals हुए international business world में, जैसे कि Enron, Tyco International, Adelphia, Peregrine System, WorldCom. ये कुछ मेजर बिजनेस स्कैंडल्स हुए जिसकी वजह से सार्बेन्स-ऑक्सले एक्ट को इनेक्ट किया गया और इन स्कैंडल्स की वजह से जो इन्वेस्टर्स थे जिन्होंने उन बिजनेस हाउसेज में मनी इन्वेस्ट की थी उनको अब बहुत लॉस उठाना पड़ा और उनका नेशन की सिक्योरिटीज मार्केट में जो विश्वास था, पब्लिक का कॉन्फिडेंस था, वह अफेक्ट हुआ. पब्लिक ने अपना कॉन्फिडेंस लूज कर दिया. सो दीज इवेंट्स क्रिएटेड एन अपॉर्चुनिटी टू इनेक्ट अ चेंज which came in the form of Sarbanes-Oxley Act. So ये जो situation थी जो corporate and accounting scandals हुए थे business world में और जिसकी वजह से public confidence lose हुआ था, इन events ने एक change को demand किया और वह change आया in the form of Sarbanes-Oxley Act. Let's understand what are the major provisions of Sarbanes-Oxley Act. The legislation set new or enhanced standards for all US public company boards, management and public accounting firms. Sarbanes-Oxley Act ne new or enhanced standards set up kiye US public company boards ke liye because it is a US act. To yahan par US public company boards, management aur public accounting firms ke liye kuch naye standards Sarbanes-Oxley Act mein set kiye gaye. It does not apply to privately held companies. Sarbanes-Oxley Act privately held companies पर apply नहीं होता है.
The Act contains 11 titles or sections ranging from additional corporate board responsibilities to criminal penalties. यह एक्ट कंटेन करता है 11 टाइटल्स और सेक्शंस. इस एक्ट में 11 टाइटल्स और सेक्शंस हैं और उनमें क्या एक्सप्लेन किया गया है जो कि रेंज करते हैं, जिसमें कि एडिशनल बोर्ड कॉर्पोरेट बोर्ड की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है वह इंक्लूड की गई हैं, साथ ही साथ क्रिमिनल पेनल्टीज इंक्लूड की गई हैं जो कि रिक्वायर करती हैं सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन को कि वह जो भी रूलिंग्स हैं जो इस एक्ट में कंटेन की गई हैं उनको इम्प्लीमेंट करें, दैट इम्प्लीमेंट रूलिंग्स ऑन रिक्वायरमेंट्स टू कम्प्लाई विद द न्यू लॉ. इस लॉ में जो भी रूल्स रेगुलेशंस हैं उनको इम्प्लीमेंट करें कंपनीज. इन्हांस्ड इन्वेस्टिगेटिव पावर्स टू सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन. हार्वे पिट, द 26th चेयरमैन ऑफ द सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन, लेड द SEC इन द अडॉप्शन ऑफ डजन्स ऑफ रूल्स टू इम्प्लीमेंट द सारबिन्स-ऑक्सले एक्ट. आरबी पिट जो कि सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन के 26 चेयरमैन थे, उन्होंने SEC को सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन को लीड किया जिसमें कि सारबिन्स-ऑक्सले एक्ट के जो रूल्स हैं उनको इम्प्लीमेंट करने में उन्होंने एक मेजर रोल प्ले किया. और देन SEC क्रिएटेड अ न्यू क्वासी पब्लिक एजेंसी अथॉरिटी named as Public Company Accounting Oversight Board for overseeing, regulating, inspecting and disciplining accounting firms in their roles as auditors of public companies. और SEC के द्वारा एक न्यू क्वासी पब्लिक एजेंसी अथॉरिटी क्रिएट की गई जिसको पब्लिक कंपनी अकाउंटिंग ओवरसाइट बोर्ड कहा जाता है. यह अथॉरिटी क्यों क्रिएट की गई थी, एजेंसी क्रिएट की गई थी ताकि जो पब्लिक कंपनीज हैं बिकॉज उनको एक रोल प्ले करना था अकाउंटिंग फर्म्स को एज एन ऑडिटर्स ऑफ पब्लिक कंपनी, तो उस रोल को वॉच किया जा सके, ओवरसीज किया जा सके, रेगुलेट किया जा सके, उसको इंस्पेक्ट किया जा सके कि क्या वह रोल सही परफॉर्म किया जा रहा है, क्या ऑडिट वर्क सही तरीके से परफॉर्म किया जा रहा है या नहीं. Act also covers issues such as external auditor independence. इसके अलावा इस एक्ट में कुछ और इश्यूज भी कवर होते हैं जैसे कि एक्सटर्नल ऑडिटर इंडिपेंडेंस, की जो एक्सटर्नल ऑडिटर कंपनीज की ऑडिट के लिए अपॉइंट किया जाता है वह कितना इंडिपेंडेंट है, उसकी क्या पावर्स हैं. कॉर्पोरेट गवर्नेंस रिलेटेड इश्यूज ऑल्सो कवर्ड इन दिस. And description of effectiveness of internal control system and assessment. Companies में जो internal control system implement किया गया है वह कितना effective है उसको assess करना और उसकी description, that is also included in this act. Enhanced financial disclosure. इसके अलावा financial disclosure को enhance किया गया because फाइनेंशियल डिस्क्लोजर कंपनीज इस एक्ट के आने से पहले भी कर रही थी, बट इवन आफ्टर दैट बहुत सारे स्कैंडल्स हो रहे थे तो फाइनेंशियल डिस्क्लोजर के एस्पेक्ट्स को इन्हांस किया गया, कुछ और एस्पेक्ट्स इंक्लूड किए गए फाइनेंशियल डिस्क्लोजर में. चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एंड चीफ फाइनेंस ऑफिसर ऑफ द कंपनी आर रिक्वायर्ड टू साइन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फॉर एक्यूरेसी. इसके अलावा इस एक्ट में इंक्लूड किया गया कि जो कंपनीज के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं उनको कंपनी की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को साइन करना है कि वह फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एक्यूरेट पिक्चर प्रेजेंट करती हैं बिजनेस हाउस की. एंड चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर शुड साइन द कंपनी टैक्स रिटर्न. इसके अलावा कंपनी के CEOs कंपनी की टैक्स रिटर्न को भी साइन करें. Some other major provisions of Sarbanes-Oxley Act are a requirement that public company evaluate and disclose the effectiveness of their internal control. एक requirement लगाएगी public companies पे, इस तरह की requirement थी to evaluate and disclose the effectiveness of their internal control. कि companies में internal control system कैसा है उसको evaluate करना और internal control system की effectiveness को disclose करना कि कितना effective है internal control system ताकि जो errors हैं, scandals हैं और frauds उनको detect करने में कितना सक्षम है उसकी effectiveness को disclose करना और उसको evaluate करना. यह एक requirement थी public companies के.
A requirement that companies listed on stock exchange have fully independent audit committees. एक और रिक्वायरमेंट इम्पोज की गई इस पर कंपनीज पे जो कि स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड थी दैट हैव फुली इंडिपेंडेंट ऑडिट कमिटीज की उनके पास फुली इंडिपेंडेंट ऑडिट कमिटीज हैं जो कि ऑडिट वर्क परफॉर्म करती हैं. बैन ऑन मोस्ट पर्सनल लोन्स टू एनी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और डायरेक्टर. और यहाँ पर एक बैन इम्पोज किया गया, रिस्ट्रिक्शन इम्पोज की गई पर्सनल लोन्स देने पर किसको, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स और डायरेक्टर्स को कंपनीज के. रिपोर्टिंग ऑन ट्रेडिंग इनसाइड द कंपनी, इसके अलावा ट्रेडिंग इनसाइड द कंपनी उसकी भी रिपोर्टिंग कंपनीज के लिए असेंशियल हुई. ट्रेडिंग इनसाइड द कंपनी जब कंपनी की कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन जो कि अभी पब्लिक नहीं की गई है उसके बेसिस पे ट्रेडिंग की जाती है एंड दैट इज एन इलीगल एक्टिविटी, सो उसके रिगार्डिंग भी रिपोर्टिंग कंपनीज के लिए असेंशियल की गई. Enhanced criminal and civil penalties for violation of securities law. अगर कंपनी securities law को violate करती हैं तो उसके लिए criminal और civil penalties भी enhance की गई इस act में. Longer jail sentences and larger fines for the corporate executives who knowingly and will misstate the financial statements of the company. These are called white collar crimes or conspiracies. कंपनी के जो कॉर्पोरेट एग्जीक्यूटिव जानबूझकर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को मिसस्टेट करते हैं उनके लिए जेल सेंटेंसेस इनहांस किए गए और उनके लिए फाइन ज्यादा इम्पोज किए गए, मींस कुछ क्रिमिनल पेनल्टीज इम्पोज किए गए ऐसे एग्जीक्यूटिव्स के लिए जो कि वाइट कॉलर क्राइम्स करते हैं. वाई मीन्स जो जानबूझकर हायर अथॉरिटीज इस तरह के मिसस्टेटमेंट्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में करती हैं जिसके द्वारा कंपनी की और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की ट्रू फाइनेंशियल पोजिशन को डिस्क्लोज नहीं किया जाता. Laws are enacted to protect the whistleblower from retaliation by the concerned parties, those are in power. The whistleblower is a person who opens complaints and reports the concealed misconduct, illegal and unethical activities happening in the organization. Iske alawa Sarbanes-Oxley Act में laws enact किए गए जिसके द्वारा whistleblowers को protection provide की गई. विसल ब्लोअर्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड की गई थी उन कंसर्न पार्टीज से जो कि पावर में है. विसल ब्लोअर कौन होते हैं, विसल ब्लोअर वह पर्सन है जो कि जिनको अगर पता लगता है कि कंपनी में बिजनेस हाउस में कोई भी मिसकंडक्ट किया जा रहा है या फिर कोई इलीगल या अनएथिकल एक्टिविटीज ऑर्गेनाइजेशन में हो रही है तो उस एक्टिविटी को वह डिस्क्लोज करते हैं, उसके बारे में रिपोर्ट करते हैं, कंप्लेंट करते हैं हायर अथॉरिटीज को. सो यहाँ पर विसल ब्लोअर्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड किए गए थे Sarbanes-Oxley एक्ट में. सो दीज आर द मेजर प्रोविजंस ऑफ Sarbanes-Oxley एक्ट. लेट्स हैव अ ब्रीफ ओवरव्यू ऑफ दिस. Sarbanes-Oxley Act contains 11 titles that describe specific mandates and requirements for financial reporting. Each title consists of several sections summarized below. What are these titles? Public Company Accounting Oversight Board, as we have already discussed, इस Sarbanes-Oxley Act में एक Public Company Accounting Oversight Board को formulate किया गया था SEC के द्वारा जो कि यह देखेगा कि companies में जो ऑडिट वर्क है वह सही तरीके से परफॉर्म किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है. जो अकाउंटिंग फर्म है वह अपना ऑडिटर का रोल पब्लिक कंपनीज में कितने अच्छे से परफॉर्म कर रही है उसको रेगुलेट करना और इंस्पेक्ट करना यह काम होगा पब्लिक कंपनी अकाउंटिंग ओवरसाइट बोर्ड का. ऑडिटर इंडिपेंडेंस, हाउ इंडिपेंडेंट द ऑडिटर्स आर, कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी की कंपनीज की क्या कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटीज है. इनहांस्ड फाइनेंशियल डिस्क्लोजर, बहुत सारे एस्पेक्ट्स को इनहांस किया गया फाइनेंशियल डिस्क्लोजर के. एनालिस्ट कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, कि जो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है उसको एनालाइज करना. कमीशन रिसोर्सेज एंड अथॉरिटी, स्टडीज एंड रिपोर्ट्स, कॉर्पोरेट एंड क्रिमिनल फ्रॉड अकाउंटेबिलिटी, वाइट कॉलर क्राइम पेनल्टी इन्हांसमेंट, corporate tax returns, corporate tax returns will be signed by the CEOs and corporate fraud accountability. So these are the 11 titles that were included in the Sarbanes-Oxley Act. So this is the description of Sarbanes-Oxley Act. I hope you must have understood this.
In the next video, we will discuss the Miners Report 2004. Thanks for watching the video. Please subscribe my YouTube channel, like the video and share it with your friends. And please give your comments in the comment box about how did you like the video.